बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डेली फूड इजी एंड सिंपल रेसिपीज़ में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, सर्दियों के आते ही खांसी और नज़ले की भी थोड़ी बहुत शिकायत हो जाती है, तो उसके लिए हमने आज एक बहुत ही सादा तरीके से बनाया हुआ सूप तैयार किया है, जो यकीनन आपको अच्छा लगेगा। इसका जायका भी अच्छा है और खांसी में और सर्दी में बहुत आराम देता है। तरीका सादा है, जल्दी बन जाता है। अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए सूप बनाते हैं। एक सॉस पैन में 1 खाने का चमचा घी डाला है। आप चाहें तो कुकिंग ऑयल भी शामिल कर सकते हैं। थोड़ा सा गर्म हुआ है तो ये क्रश किया हुआ लहसुन और अदरक है, फ्रेश है। इसमें अदरक की मिकदार ज़्यादा है, लहसुन कम है, तकरीबन 1 टीस्पून होगा। इसको डालते हैं और थोड़ा सा फ्राई करते हैं। थोड़ी इसकी खुशबू आने लगी है तो ये बारीक कटी हुई गाजर है, ये तकरीबन आधी प्याली है। लहसुन अदरक और गाजर को इसमें फ्राई करते हैं तकरीबन 1 मिनट तक। अब मैंने इसमें 2 गिलास पानी डाला है। पानी डालने के बाद इसको बॉईल आने दें और तकरीबन 5 मिनट तक दरमियानी आंच पर पकाइए। ये 2 खाने के चमचे कॉर्नफ्लावर है, जिसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक घोल तैयार कर लिया है। 5 मिनट पकने के बाद जायके के मुताबिक नमक है, ये बारीक कटी हुई शिमला मिर्च है, ये कॉर्नफ्लावर इसमें धीरे धीरे शामिल कर दें। इसको मज़ीद 5 मिनट तक पकाइए। आखिर में इसमें 1 चाय का चमचा कुटी हुई या पिसी हुई काली मिर्च, जो आपको पसंद हो जिस तरह से भी, वो डाल दें। ये 1 टेबल स्पून नींबू का रस है। और ये कुछ हरा धनिया की पत्तियां हैं, ये भी इसमें डाल दी हैं। कॉर्नफ्लावर शामिल करने के बाद देखिए इस तरह की इसमें एक थिकनेस आ गई है। इसको मिलाइए और चूल्हा बंद कर दीजिए। सूप बिल्कुल तैयार है। चलिए अब सूप को बाउल में निकालते हैं। इसकी खुशबू, इसका जायका, इसका तरीका जब आप बनाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिए और नई आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।